જામનગર પોલીસે આંગણવાડીમાંથી ગેસના બાટલા ચોરી કરતા એક સસ્પેન્ડેડ આચાર્યને ઝડપી પાડી જામનગર દેવભૂમિ દ્વારકા અને પોરબંદર જિલ્લામાંથી આચરવામાં આવેલી છવ્વીસથી વધુ ચોરીનો ભેદ ઉકેલો છે આરોપી કાંતિલાલ નકુમની ધરપકડ કરી છે અને તેની પાસેથી ચોરી કરેલા અઢાર ગેસ બાટલા મોબાઈલ ફોન મોટર સહિત સિત્તેર હજારથી વધુનો મુદ્દામાલ જપ્ત કર્યો છે છેલ્લા બે મહિનાથી જામનગર દેવભૂમિ દ્વારકા અને પોરબંદર જિલ્લાની આંગણવાડીઓમાં ગેસ સિલિન્ડર ચોરીના બનાવો નોંધાઈ રહ્યા છે

ये जो आरोपी है ये जाम कोटा गांव की प्राथमिक शाला में एक सस्पेंडेड टीचर है इसका एमओ ये रहता था ये जो भी आंगनवाड़ी सेंटर्स है उनकी रेकी करता था और जब इसे सही समय लगता था आंगनवाड़ी सेंटर्स का ताला तोड़ के उधर से गैस सिलेंडर्स चोरी करके ले जाता था अपनी टू व्हीलर पेडर्स इसमें टोटल इसने 26 सिलेंडर चोरी किए थे 18 हमें रिकवर हुए हैं बाकी इसने जो द्वारका और उधर बंदर में अपने जान पहचान में होटल वालों को दे दिए ये काफी लंबे समय से क्योंकि पहले भी चोरी में सस्पेंड हो चुके हैं अपने इन्होंने स्कूल में लैपटॉप चोरी किया था तो उसमें सस्पेंड हो चुके हैं इनका चोरी का एक लंबा इतिहास रहा है और ये छब्बीस भी ये काफी लंबे समय से कर रहे हैं जब से सस्पेंड हुए उसके बाद अठारह हमने रिकवर कर लिए बाकी इन्होंने अपने जान पहचान के होटल वालों को दे रखे हैं और आगे इसकी तपास चालू है इसका और अगर हमें इसमें कुछ पता चलेगा तो हम आप लोगों को बता देंगे अनिल गोहिल दिव्यांग न्यूज जामनगर